फ्रेंड्स, मैं हूं सुमित सिंह। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल SGM न्यू स्टार्स। फ्रेंड्स, आप सभी के फ़ोन में पावर बटन तो ज़रूर होगी। आज मैं आपको आपके फ़ोन के पावर बटन की एक कमाल के फीचर के बारे में अपने इस वीडियो में बताऊंगा। तो फ्रेंड्स, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। फ्रेंड्स, मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन के पावर बटन से अगर किसी का फ़ोन आता है तो उसको कैसे आप रख सकते हैं, मतलब कि हैंगअप कैसे कर सकते हैं। अगर आपको फ़ोन काटना है तो आपको सिर्फ अपने फ़ोन की पावर बटन को प्रेस करना पड़ेगा। तो इसके लिए पहले आपको ये फीचर ऑन करना पड़ेगा। इस फीचर को ऑन करने के लिए आपको सेटिंग्स में जाना पड़ेगा। सेटिंग्स में एक्सेसिबिलिटी फीचर में आप जाएंगे। उसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी में जाना है। एक्सेसिबिलिटी में जाने के बाद आपको यहाँ पे जो ऑप्शन मिलेगा पावर बटन्स एंड कॉल, इसको ऑन कर देना होगा, मतलब एनेबल करना पड़ेगा। फिर इसके बाद फ्रेंड्स, मैं डेमो के लिए आपको दिखा देता हूँ कि किसी को कॉल अगर मेरे इसमें आता है तो कैसे मैं उसको काट सकता हूँ। तो फ्रेंड्स रुकिए, मैं पहले इस फ़ोन में कॉल कर लूँ। मैं डेमो के लिए आपको एक बार कॉल रिसीव करके दिखा देता हूँ। देखिए इसमें कॉल आ गया। अगर इसे हैंगअप करना है, अगर रखना है, तो मैं अपने फ़ोन के इस बटन को बिना प्रेस किए सिर्फ लॉक स्क्रीन वाली बटन को प्रेस करके कॉल को ऑफ बंद कर सकते हैं। कॉल जो है हैंग हो गया। मैंने उस बार अभी आपको इनकमिंग कॉल को हैंग अप करके दिखाया। इस बार मैं आपको आउटगोइंग कॉल को हैंग अप करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं जैसे आदर्श द्विवेदी को कॉल करता हूँ। मैंने आदर्श द्विवेदी को कॉल किया और फ्रेंड्स, आदर्श द्विवेदी ने मेरा फ़ोन उठा लिया। अगर मुझे इसको हैंग अप करना तो वापस मैं आपके फ़ोन की पावर बटन को प्रेस करूँगा, जो कि यहाँ पे है। तो मैं जैसे ही इसको प्रेस करूँगा तो देखिएगा आप, फ़ोन जो है कट जाएगा। इस तरह मैं अपने फ़ोन की पावर बटन से फ़ोन कैसा भी इनकमिंग कॉल हो या फिर आउटगोइंग कॉल हो, उसको मैं हैंगअप कर सकता हूँ या फिर काट सकता हूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको ये फीचर पसंद नहीं आता है और अगर आप इसको डिसेबल करना चाहते हो, वापस पहले जैसे करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको वापस सेटिंग्स पे जाना पड़ेगा। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको एक्सेसिबिलिटी फीचर्स में, फिर उसके बाद एक्सेसिबिलिटी, और वापस आपको इसी ऑप्शन को पावर बटन एंड कॉल को डिसेबल करना पड़ेगा। इस तरह आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने इस फीचर को ऑन किया है और अगर आपको किसी को कॉल आता है, जो आपको वहाँ पर जो रेड बटन थी फ़ोन हैंग करने की, आप उससे भी फ़ोन को हैंग कर सकते हैं। तो ये एडिशनल फीचर था जो मैं आपको बताना चाहता था। फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।